ज़बरदस्त बारिश हो रही है, ज़बरदस्त तेज़ आंधी चल रही है और बिजलियों की गड़गड़ाहट बहुत तेज़ है और काफ़ी बार तो पता नहीं कहाँ कहाँ गिर चुकी होगी। ये देखो ज़बरदस्त तरीके से। अरे वाह, क्या बात है। आज तो गांव के तालाब सारे भर चुके होंगे, इतनी बारिश पड़ चुकी, इतनी भयंकर बारिश हो चुकी है। और तो और क्या कहूँ, ज़बरदस्त बारिश हो रही है।